दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट मेडिसिन प्रोड्यूसिंग कंट्री यानी कि इंडिया की हालत आज ये हो गई है कि नन्हे मुन्ने बच्चों को दी जाने वाली कफ सिरप्स में ऐसे जानलेवा केमिकल्स मिले हैं जो गाड़ियों के ब्रेक्स और घरों की दीवारों पे होने वाले पेंट में पाए जाते हैं। प्रोफेसर फाओ को फॉलो करके 3D एनिमेशन की मदद से इस बात को समझो कि तमिलनाडु में एक श्रीशन फार्मास्यूटिकल्स नाम की कंपनी है जो कोल्ड्रिफ नाम से कफ सिरप बनाती है। इस सिरप का एक बैच नंबर SR13 मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पुडुचेरी एक्सेट्रा में गया था और इस सिरप की जब टेस्टिंग हुई तो इसमें 48.6% डाईइथिलीन ग्लाइकोल मिला जो कि 500 गुना ज्यादा है जितना अलाउड है उससे। गाड़ियों के ब्रेक फ्लूइड्स और पेंट में यूज